सो वेलकम गाइस। आज हम करने जा रहे हैं अपना 20,000 का पीसी बिल्ड। ये एक बजट गेमिंग पीसी बिल्ड होगा। सो लेट्स स्टार्ट आवर वीडियो। तो जो आज का हमारा बिल्ड होगा वो होगा AMD Ryzen 3 2200G पर। ये एक्चुअल में एक CPU नहीं, ये एक APU है। क्योंकि इसमें आपको इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स मिलते हैं जो कि केवल बहुत अच्छे से जो दे पाया है वो आपको AMD ही दे पाया है अभी तक। तो जो AMD है इस बार उसने बहुत अच्छे तरीके से अपना वर्क करा है और इसने अब निकाला है जो अपना AMD Ryzen 3 2200G जो आया था इसमें आपको मिलते हैं Radeon Vega 8 ग्राफिक्स। तो आइए इसकी स्पेसिफिकेशंस पे बात करते हैं। इसमें आपको मिलते हैं 4 कोर, 4 थ्रेड, 4 GPU को 8 GPU कोर्स, जो कि काफ़ी ज़्यादा है। बेस क्लॉक आपको इसमें मिलती है 3.5 गीगाहर्ट्ज की और मैक्स क्लॉक आपको मिलती है इसमें 3.7 गीगाहर्ट्ज की। इसमें आपको मिलता है L1 कैश जो है वो होगा आपका 384 KB और जो टोटल L2 कैश मिलेगा आपको वो मिलेगा आपको 2 MB। और L3 कैश की बात करें तो वो मिलेगा आपको 4 MB, जो कि काफ़ी सही है। और इसका जो मैक्सिमम टेम्परेचर है इसको मतलब बहुत बुरी तरीके से जब इसको घिस पाओ तो आप इसको 95 डिग्री तक ही ले जा पाओगे। इसके आगे जाने के बाद ये खराब हो सकता है। तो अब बात करते हैं ये मेमोरी कहाँ तक सपोर्ट करता है। तो ये मेमोरी सपोर्ट करता है DDR4 की आप रैम लगा सकते हैं इसमें, जो कि मैक्स टू मैक्स 2993 मेगाहर्ट्ज की होगी और केवल ये 2 मेमोरी चैनल सपोर्ट करेगा। इसका मतलब आप इसमें 2 रैम ही लगा सकते हो। तो अब इसकी बात करते हैं ग्राफिक्स की स्पेसिफिकेशंस के बारे में। जो इसमें ग्राफिक्स है उसमें आपको मिलती है ग्राफिक्स फ्रीक्वेंसी 1100 मेगाहर्ट्ज की। ग्राफिक्स मॉडल इसमें आपको मिलेगा Radeon Vega 8 ग्राफिक्स। इसके बारे में आपको पहले ही बता चुका हूँ। और इसमें आपको मैं कोर तो बता चुका हूँ। इसमें आपको ग्राफिक्स जो कोर मिलेंगे वो 8 होंगे। और ये डिस्प्ले पोर्ट भी सपोर्ट करता है। AMD जो है ये HDMI भी सपोर्ट करेगा आपका। ये AMD का VR रेडी प्रोसेसर है। VR जो गेमिंग होती है इस टाइम पे वो भी ये सपोर्ट करता है। और इसमें काफ़ी ज़्यादा अच्छी आपको फीचर्स मिलेंगे। और ये जो इसकी अब एक बार इसकी स्पेसिफिकेशन दोबारा से डाल देते हैं। सो ये रहे सारे स्पेसिफिकेशन आपकी स्क्रीन पर। अब आप वीडियो को पॉज करके आराम से स्पेसिफिकेशंस देख सकते हैं और मैच कर सकते हैं अपनी रिक्वायरमेंट्स के हिसाब से। तो ये जो प्रोसेसर है AMD का Ryzen 3 2200G विथ Radeon Vega ग्राफिक्स, ये आपको अमेज़ोन पर 7,849 रुपीज़ का मिल जाएगा। और आप और वेबसाइट चेक कर सकते हैं जो और सस्ता दे रहे हैं, जैसे alibaba.com और भी जो वेबसाइट्स हैं वो उसको और सस्ते में दे रहे हैं। और इसको आप OLX से और कम में ख़रीद सकते हैं यदि आपको अच्छी डील मिलती है, तो जिससे कि आपका जो बजट PC बिल्ड है वो और कम रुपीज़ में बन जाएगा। तो आइए चलिए अब हम बात करें अपने कंप्यूटर के काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट पार्ट की, जो है हमारी रैम। अब हम इसमें लगाने जा रहे हैं अडाटा की प्रीमियर 8GB DDR4 24,000 मेगाहर्ट्ज़ की रैम, जो कि स्पेशली बनाई गई है गेमिंग बिल्ड्स के लिए। और काफ़ी ज़्यादा अच्छी रैम है, 24 मेगाहर्ट्ज़ की रैम है। तो जैसा इसकी स्पीड भी काफ़ी अच्छी होनी चाहिए। और ये ज़्यादातर यूज़ होते हैं इंटेल के स्काई लेक, कॉफ़ी लेक के प्लेटफॉर्म्स पर। और एक्चुअल में और ये जो है ये फ्यूचर प्रूफ टेक्नोलॉजी के साथ मिलती है। ये 20% ज़्यादा एफिशिएंट है DDR3 के रैम से। और ये जो रैम है ये काफ़ी कम पावर पर चलती है। जो ये पावर लेती है वो है 1.2 वोल्ट की पावर देती है। ये इसका पोटेंशियल डिफरेंस जो है 1.2 वोल्ट का है। और ये CAS लेटेंसी जो बैटरी होती है उस पर भी चल सकती है। इसमें 288 पिन्स हैं जो कि इस रैम को और ज़्यादा फास्ट बनाती है। ये कोई प्रीमियम रैम नहीं है जो प्रीमियम रैम मिलती है मार्केट में। ये वैसी रैम नहीं है क्योंकि हम बना रहे हैं एक बजट बिल्ड, तो बजट बिल्ड के हिसाब से ये काफ़ी ज़्यादा अच्छी रैम होगी।
तो इस रैम को सेलेक्ट करने का हमारा मेन मोटिव ये है कि ये जो रैम है ये थोड़ी सी कॉस्टली है नॉर्मल रैम से, क्योंकि वो जो होती हैं वो 2x4 GB रैम होती हैं, जो कि आपका दोनों स्लॉट एक बार में घेर लेंगी, और फिर आप उसको फ्यूचर अपग्रेड नहीं कर सकते। फ्यूचर अपग्रेड के लिए भी आपको ज़्यादा पैसे लगाने पड़ेंगे। लेकिन यदि आप ये वाली रैम यूज़ करते हैं तो आपको इसमें केवल एक स्लॉट आपका घेरेगा, जिसमें आप फ्यूचर प्रूफिंग के साथ आगे मैक्स टू मैक्स 16 GB तक इसमें आप इंक्रीज कर सकते हैं सेकेंड स्लॉट में 8 GB रैम की और लगा करके। तो और यदि क्या कहते हैं आप चाहो तो आप 16 GB रैम भी खरीद सकते हो यदि आपका बजट थोड़ा और हाई है। वैसे मैं आपको रिकमेंड करूँगा, ये रैम सबसे बेस्ट है और सबसे लो कॉस्ट रैम है ये अडाटा की, और ये काफ़ी बेस्ट रैम है। आई ऑल्सो ट्राइड दिस। सो गाइस, अब हम जा रहे हैं अपने कंप्यूटर काफ़ी मेन कंपोनेंट की तरफ, जिसको कहते हैं स्टोरेज। और ये एक काफ़ी इम्पोर्टेंट कंपोनेंट है, क्योंकि यदि ये ना हो तो हम अपना स्टडी मटेरियल कहाँ रखेंगे। तो अब हम इसमें लगाने वाले हैं एक SSD और एक हार्ड डिस्क, और इन दोनों को कंबाइन करके जो एक रिज़ल्ट निकलेगा वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा होने वाला है। क्योंकि जो आपका सेटअप वगैरह होंगे गेम्स के, और गेम वगैरह जो भी मतलब आपके सेटअप्स होंगे, और एक्सप्रेशन और कंप्रेशन जो होगा आपका वो हार्ड डिस्क पे रहेगा, और जो आपका इंस्टॉलेशन होगा, सारी इंस्टॉलेशन जो होगी आपके SSD पे रहने वाली है, जिसकी वजह से आपकी जो लोडिंग टाइम होगा और कॉपिंग टाइम होगा वो आपका काफ़ी कम होने वाला है। तो SSD जो है ये आजकल काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है, और इस टाइम पे थोड़ी बहुत इसका रेट भी डाउन हो गया है, तो ये नॉर्मल पीपल की रेंज में आ गई है। इसीलिए हम अब अपने नए बिल्ड में इसको यूज़ करने वाले हैं, और इसको लगाने के बाद आपकी जो गेमिंग परफॉर्मेंस होगी ना वो इंटू 10 इंक्रीज़ हो जाएगी, क्योंकि इसकी जो परफॉर्मेंस है बहुत ही लाजवाब है। और इससे आपका जो लोडिंग टाइम जो आपका वेस्ट होता था अभी तक GTA 5 में, लोग जो खेलते थे तो उसमें 30-60 सेकंड लगते थे लोगों को अपना गेम चालू करने में, लेकिन ये जो SSD है ये लोडिंग टाइम बिल्कुल ख़त्म करने वाला है। आगे चल करके हमारे ही जो हमारा बिल्ड होगा उसमें M.2 का भी यूज़ करेंगे हम। जो M.2 है काफ़ी ज़्यादा फास्ट है। इस टाइम पे सबसे ज़्यादा फास्ट जो M.2 है वो सैमसंग की यूज़ होती है, और ये जो M.2 है ये बिल्कुल ही लोडिंग टाइम तो ख़त्म कर दिया है इसने, और बहुत ज़्यादा बढ़िया है ये। तो यार अब बहुत ज़्यादा बकवास हो चुकी है, तो हम स्टार्ट करते हैं अपना मेन टॉपिक, जो हम स्टार्ट करेंगे SSD से। तो हम इसमें यूज़ करने वाले हैं किंगस्टन की SSD Now A400, जो कि है 120 GB की, और ये नॉर्मल हार्ड डिस्क से 10 फास्टर होती है। जो नॉर्मल हार्ड डिस्क जो होती हैं उनकी बात कर रहा हूँ मैं, जो कि 72,000 RPM पे चलती हैं, और ये काफ़ी ज़्यादा फास्ट SSD है। और इसका जो रीड है वो 500 MB पर सेकेंड रीड है, और 320 MB पर सेकेंड राइट की स्पीड है इसकी। और इससे फास्ट भी SSDs आती है, लेकिन हमारे बजट में ये सबसे बेस्ट SSD है, क्योंकि ये किंगस्टन की ब्रांडिंग के साथ आती है, जो कि आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छा प्रोडक्ट देता है। और इनका प्रोडक्ट बहुत ही कम ऐसा होता है कि ख़राब हो, और वैसे मैंने आज तक नहीं देखा कि कोई ख़राब हो। मेरे पास आज भी एक 2 GB की पेन ड्राइव है, जो बहुत पहले आया करती थी डेटा ट्रैवलर के नाम से। सो गाइस, अब हम बात करेंगे अपनी हार्ड डिस्क की, जो कि हम यूज़ कर रहे हैं WD की जेनेरिक 500 GB ग्रीन सेटा 300 इंटेली पावर 32 MB हार्ड ड्राइव। जी हाँ, मैं इसमें 500 GB की हार्ड डिस्क लगा रहा हूँ, क्योंकि मैं ज़्यादा प्रेफर करता हूँ परफॉर्मेंस, क्योंकि हार्ड डिस्क तो आप अपनी मन की भी लगा सकते हैं, लेकिन हमारे बजट में जो आ रही है वो सबसे बेस्ट हार्ड डिस्क यही है। और 500 GB मेरे हिसाब से इनफ है, क्योंकि आप यदि एक एक करके गेम्स कंप्लीट करें तो ज़्यादा बेटर रहता है, और परफॉर्मेंस भी अच्छी आती है, और डिफ्रैगमेंट जो करते हैं बार बार वो करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है हमें। तो ये जो हार्ड डिस्क है ये काफ़ी ज़्यादा बेटर है गेमिंग पर्पस के लिए, क्योंकि इसमें आपको काफ़ी अच्छी स्पीड मिलती है। इसमें आपको मिलती है 82,000 RPM की स्पीड मिलती है। और ये जो है ग्रीन पावर हार्ड ड्राइव बाय WD करके लिखा हुआ है इस पर, ये काफ़ी ज़्यादा बेटर हार्ड ड्राइव है।
और इस प्राइस रेंज में काफ़ी अच्छी है। या आपको मार्केट में 1600 की मिल जाएगी, अमेज़ॉन पे 1699 की मिल रही है ये। आप इसको प्रेफर कर सकते हैं अपने पीसी बिल्ड में। तो अब हम अपने कंप्यूटर के सबसे ज़्यादा मेन कंपोनेंट की तरफ बढ़ रहे हैं, जो कि सबसे ज़्यादा मेन है, जिसको हम कहते हैं मदरबोर्ड। और इसमें हम ले रहे हैं अजूस का EX-A3200M गेमिंग की वो मदरबोर्ड। और ये जो मदरबोर्ड है, ये माइक्रो ATX का मदरबोर्ड है। इसका साइज़ जो माइक्रो ATX है, तो इसमें काफ़ी ज़्यादा पावरफुल मदरबोर्ड है और कॉम्पैक्ट है, ज़्यादा बड़ा नहीं है, ज़्यादा छोटा नहीं है, लेकिन सही साइज़ है इसका, काफ़ी अच्छा। और ये जो है रिपब्लिक ऑफ गेमर्स, जो कि रोग सीरीज़ निकली थी, उसका एक पार्ट है। और ये काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है और VR रेडी मदरबोर्ड है ये भी। इसमें हमें मिलता है 8 पिन का पावर कनेक्टर, गोल्ड प्लेटेड 16 PCI एक्सप्रेस लैन पोर्ट मिलता है हमें इसमें। और ये काफ़ी ज़्यादा बेटर मदरबोर्ड है, नॉन स्टॉप ड्यूरेबिलिटी, नॉन स्टॉप चैलेंजर, नॉन स्टॉप गेमिंग, नॉन स्टॉप एक्शन के लिए ही बना है ये। इसमें हमको मिल जाता है DVDI पोर्ट मिलता है इसमें हमें, HDMI पोर्ट मिलता है और लैन का क्या पोर्ट मिलता है हमें। USB के हमें मिलते हैं टोटल 6 पोर्ट, जो मतलब आगे जो हमारा कैबिनेट होगा उसमें रहेंगे 2 पोर्ट और पीछे 3 पोर्ट। और इसमें हमें 4x DDR4 2400 का सपोर्ट मिलता है हमें इसमें। AMD का AM4 प्लस सॉकेट मिलता है हमें इसमें। इसमें हमें मिलता है वाटर पंप हेडर, इसमें आप वाटर कूलिंग भी लगा सकते हैं इसमें आप चाहो तो। काफ़ी ज़्यादा बेटर मदरबोर्ड है इसमें। AMD का A32 चिपसेट मिलता है हमें इसमें। और 4 सेटअप पोर्ट मिलते हैं हमें इसमें। और PCI Express 3.0 का *4 हमें PCI Express मिलता है इसमें। ऑडियो काफ़ी ज़्यादा बेटर है इसकी। इसमें GPU यूज़ करने की काफ़ी ज़्यादा बेटर पावर है इसमें। इस मदरबोर्ड में ये मदरबोर्ड काफ़ी ज़्यादा बेटर है, रोग सीरीज़ का मदरबोर्ड है। इसको अजूज़ ने काफ़ी ज़्यादा अच्छे से निकाला है और बिल्कुल एक गेमर का ख्याल रखते हुए निकाला है। इसको टेस्ट कर चुके हैं, 144 आवर तक ये चला है लगातार, विदाउट एनी रीबूट, विदाउट एनीथिंग। 24 आवर रीबूट, 12 आवर 3D मार्क टेस्ट इस पे हुए हैं। इंटरनेट ग्राफिक्स परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा बेटर है इसकी। DDR4 कंपेटिबिलिटी के साथ मिलता है। AM4 सॉकेट मिलता है इसमें आपको। और इसमें 1000+ कंपेटेबल डिवाइसेस मिलते हैं आपको, इंक्लूडिंग CPU, मेमोरी मॉड्यूल्स, ग्राफिक कार्ड्स एंड मोर। और इसमें काफ़ी ज़्यादा गेमिंग एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा होगा आपका। और वैसे भी ये जब हमें मिल रहा है काफ़ी अच्छे ब्रांड की तरफ से, जो कि एसस, तो साफ बात है बहुत अच्छा होने वाला है। तो हम अपने बिल्ड में इसको इसलिए रख रहे हैं क्योंकि ये हमारे सारे कंपोनेंट के रिक्वायरमेंट के बिल्कुल कंपेटेबल होता है हमारे कंपोनेंट्स के साथ। तो ये काफ़ी बेस्ट मदरबोर्ड है हमारे बिल्ड के लिए, जो कि एक गेमिंग मदरबोर्ड है। सो गाइस, अब हम बात करने वाले हैं अपने पावर सप्लाई के बारे में। पावर सप्लाई हम यूज़ कर रहे हैं एंटर की E500B 500 वाट की पावर सप्लाई। ये आपकी है 560 की पावर सप्लाई। अमेज़ॉन पे आपको ये मार्केट में मिल सकती है 590 की, 600 की, लेकिन आप इसको अमेज़ॉन से ऑर्डर करेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। और ये पावर सप्लाई काफ़ी अच्छी है। इसमें आपको सारी कनेक्शन मिल जाएंगे जो भी आपको चाहिए। हमारे बिल्ड में जो भी हमने यूज़ करें वो सारे कनेक्शन मिल जाएंगे आपको। इसमें 500 वाट की है तो अच्छा खासा पावर मिल जाएगा आपको। आप इसमें फ्यूचर प्रूफिंग के साथ अपना और आगे बिल्ड कर सकते हैं, और ये आपका अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट होगा इस बिल्ड के लिए और आने वाले नेक्स्ट बिल्ड के लिए भी, क्योंकि ये पावर सप्लाई काफ़ी पावरफुल है। 500 वाट की पावर सप्लाई कम नहीं है।
और इस पे आप अपना ग्राफिक कार्ड भी लगा सकते हैं जो आपका बोर्ड से ड्रॉ कर ले पावर, और काफ़ी बेटर है ये। सो आप इसको कंसिडर कर सकते हैं। सो जो लास्ट थिंग है वो जो हम यूज़ करने वाले हैं अपने बिल्ड में, वो है हमारा कैबिनेट। हम कैबिनेट यूज़ कर रहे हैं जिप्ट्रॉनिक्स का, जो कि काफ़ी ज़्यादा चीप है, और इसी वजह से हम इसको कंसीडर कर रहे हैं अपने बिल्ड में। ये काफ़ी अच्छा कैबिनेट है, और ये जो कैबिनेट है ये एक मिड टावर गेमिंग कैबिनेट है। इसमें आपको RGB लाइट भी मिलेगी और ट्रांसपेरेंट ग्लास भी मिलेगा साइड में। काफ़ी बढ़िया क्वालिटी का है ये, और ये एक काफ़ी प्रीमियम लुक देगा आपके PC को, और मुझे बहुत पसंद है ये। सो इसी वजह से मैंने इसको कंसिडर करा है। ये एक इसमें आप लगा सकते हैं ATX के मदरबोर्ड लगा सकते हैं, माइक्रो ATX लगा सकते हैं, और ये काफ़ी अच्छा प्रीमियम डिज़ाइन के साथ मिलता है हमें। इसमें ऊपर फैन है और ग्लो इन द डार्क है ये। इसी वजह से मैंने इसको कंसिडर करा अपनी इस बिल्ड में, जो कि ये हमारा अब ये लास्ट चीज़ है हमारे बिल्ड की। तो इसी के साथ हमारा वीडियो ख़त्म हो जाएगा, इसके ख़त्म होते के साथ ही। सो यदि आपने सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब करें, लाइक कीजिए वीडियो को और शेयर करिए, ताकि और लोग हम अपना बिल्ड बना सकें हमारी हेल्प से। तो ये रहा सारा यूनिट जो कि हमने अपने बिल्ड में यूज़ करा है। और अब आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको सारी लिंक्स मिल जाएंगी, आप इससे सामान बाय कर सकते हो और भी आप कंपेयर वगैरह कर सकते हो। और चलिए आज के लिए बस इतना ही।